الحمد لله الحمد لله العلي الكبير الكبير المتعال الحمد لمن قدر خيرا وخبال والشكر لمن صور حسنا وجمال فرد صمد عن صفة الخلق بريء أزلي سرمدي خلق الخلق كمال ثم نشهد أن لا إله إلا وحده لا شريك له لا شريك له ولا نظير له ولا وزير له ولا مشير له ولا معين له ولا مناظم له ولا مناظر له ولا مداني له ولا مجاور له ولا مقابل له ولا ضد ند جد جد جهد لا ولا مثل مثال مثيل مماثل له ونشهد أن سيدنا ومؤيدنا مخدومنا منظومنا معصومنا مقسومنا مقصودنا جميلنا وأجملنا منيرنا وأنورنا ولينا وأولانا تقينا وأتقانا زكينا وأزكانا وأعلانا أجلانا أبهانا أتقانا أزكانا أنور أجدر أكبر أزهر أطهرنا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم ثلاثة لا ينظرهم الله لا ينظر الله إليهم يوم القيامة العاق لوالديه والمرأة المترجلة والديوس وثلاثة لا يدخلون الجنة العاق لوالديه والمدمن على الخمر والمنان بما أعطى
وعن ابي بكر رضي الله تعالى قال قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم الا انبئكم باكبر الكبائر قلنا بلى يا رسول الله قال ثلاثا الاشراك بالله وحقوق الوالدين وكان متكئا فجلس فقال الا وقول الزور وشهادة الزور الا وقول الزور وشهادة الزور صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين انتهائي قابل عزت قابل قدر ذی قدر علماء کرام اور پاکستان کے صوبہ سندھ اور پھر اس شہر میرو خان اور یہ گاؤں نو ٹھارو اور گرد و نواح سے آئے ہوئے میرے معزز مکرم ساتھیوں السلام علیکم. آپ کے اس خوبصورت علاقے میں میرے آنے کا سبب بنا میرا محبوب دوست بھائی حزب اللہ سکندر تونیو صاحب اور ان کے احباب جن کی پرخلوص دعوت پر آپ کے اس حسین پروگرام میں شرکت کا موقع نصیب ہوا. انہوں نے جو عنوان تجویز کیا ہے اپنے اس پروگرام کے لیے وہ عام پروگرامات سے ہٹ کر ہے, وہ ہے عظمت والدین. اس بات سے پتہ چلتا ہے کہ ان کے دل میں اپنے والدین کی کتنی محبت اور قدر اور احترام ہے. تو میرے دل میں بھی یہ تمنا پیدا ہوئی کہ آج کی اس مختصر نشست میں میں آپ کے سامنے اس وسیع طویل اور عریض موضوع کے اوپر لب کشائی کروں کہ ماں باپ کی حیثیت کیا ہے اسلام میں, ماں باپ کے حقوق کیا ہیں اسلام میں, اور ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک پہ ملتا کیا ہے بندے کو, ماں باپ کی نافرمانی کتنا بڑا جرم ہے, اور ماں باپ کی نافرمانی پہ سزا کیسے ملتی ہے اور کہاں ملتی ہے. میرے دوستوں اور خصوصاً نوجوانوں, آپ کی توجہ چاہوں گا. ایک دو دن قبل کی بات ہے کہ جب یہاں میں پہنچا تو راستے میں یہ مجھے لاتے ہوئے اپنی والدہ محترمہ کی قبر کے پاس سے یوں گزار کے لائے اور مجھے کہا کہ اگر اجازت ہو تو ایک لمحہ ٹھہر جائیں. میں نے کہا ضرور. تو ان کی والدہ کی قبر پر ہم نے وہاں ٹھہرے. میں نے دعا کی ان کے لیے مغفرت کی, درجات کی بلندی کی,
पर इनके दिल में जो वो गम, वो दर्द और वो मां की याद का जो एक समंदर उमड़ आया था, वो मैं इनकी आंखों में महसूस कर रहा था कि कितना इनको मां की वो याद तड़पा रही है। तो एकदम मुझसे बर्दाश्त न हुआ, मैंने वहीं से, अपनी अम्मा, मेरी वालिदा जिंदा हैं, तो मैंने वहीं खड़े अपनी वालिदा को फोन किया और मैंने अपनी मां से कहा, अम्मा जान, आज जिस दोस्त की दावत पे आया हूं, तो आज उनको अपनी मां की याद आई तो उनको देखकर मेरे तो चंद दिन भी नहीं हुए, मगर मेरे दिल के अंदर भी वो मोहब्बत मौजज़न हो गई और मैं ठहर न सका। तो मेरी मां, मां तो मां होती है, तो मां जहां मुझे दुआओं से नवाजा, वहां इनके लिए और इनकी मां के लिए दुआएं की। दोस्तों, इस नेमत का पता उस वक्त चलता है जब बंदा इस नेमत से महरूम हो जाता है। मारो टकरे फिर दीवारों से, फिर सोने के ढेर लगा लोगे, मां कोई नहीं दे सकता तुम्हें। तो आइए एक झलक दिखाने लगा हूं कुरान और सुन्नत की, अगर आपकी इजाजत हो और दिलचस्पी हो तो। तवज्जो है, जिनको मेरी बात समझ आ रही कह दो सुभान अल्लाह। सिंधी मुझे नहीं आती और पश्तो आपको नहीं आएगी, अगरचे आप लोगों ने सिंधी तो मुझे बना ही दिया। तो बहरहाल आहिस्ते आहिस्ते सिंधी भी सीख लेंगे, कुछ चंद जुमले तो हमने सीख लिए हैं जी। देख रहा हूं जब भी कोई कहते हैं मानी ले आओ, मानी ले आओ, मैंने कहा भाई ये मानी क्या चीज है, कहने लगे रोटी को कहते हैं। अच्छा चलो, ये भी अच्छा नाम है। तो दोस्तों, तवज्जो चाहूंगा, कुरान करीम क्या कहता है, आइए सुनिए अल्लाह का कलाम। फरमाया, वक़ज़ा रब्बुका अल्ला ताबुदू इल्ला इय्याह। सिंध के गैरती हो आज सुनना, आज दिल के बर्तन यूं सीधे रखना, ताकि कुरान की जो बरसात हो, नबी के फरामीन की जो बरसात हो, आपके दिलो दिमाग उससे मुअत्तर हो जाए। मेरी तकरीरें ऐसी नहीं, मैं एक दर्द लेके चलता हूं, एक सबक लेके चलता हूं, और वो तवज्जो ये इस बात पे होती है, कोई बंदा आए तो कुछ लेके जाए। आप घरों को जाएं तो मेरा दिल करता है कि हजारों की माएं मुझे दुआओं में याद रखे कि हमारा बच्चा आज की रात में जब आया है उसकी जिंदगी बदल चुकी है। तो इसी दर्दे दिल के साथ सुनिए, पंद्रहवां पारा है, सूरत का नाम सूरत बनी इसराइल है, सूरत इसरा भी कहते हैं। सुनिए, वकजा रब्बुका अल्ला ताबुदू इल्ला इय्याह। वकजा, तेरे रब ने फैसला किया है, वकजा तेरे रब ने हुक्म जारी किया है, वकजा तेरे रब ने ताकीदी हुक्म किया है, क्या अल्लाह ताबुदू इल्ला इय्याह, के बंदगी ना करो, इबादत ना करो इल्ला इय्याह। अगर इबादत करनी है तो किसकी करनी है मेरे दोस्तों? यूं नहीं, इबादतों के लायक कौन है? अगर अल्लाह से मोहब्बत रखते हो तो मेरे मालिक का नाम
प्यार से मोहब्बत से ले लो। अल्लाह का नाम है भी ऐसा, जब दिल से निकलता है तो दिल के दरवाजे खोल देता है। तो बोलो इबादतों के लायक कौन है? अल्लाह। कौन है? अल्लाह। वकजा रब्बू का अल्लाह ताबुदू इल्ला इया। पहला हक, पहला हुक्म ये है कि रब के सिवा किसी की बंदगी, मरते मर जाना, रब के सिवा किसी के सामने सर नहीं झुकाना, मरते मर जाना, किसी के सामने सजदा नहीं करना, मरते मर जाना, रब के सिवा किसी को नहीं पुकारना। आपकी जुबान पे पुकार हो तो किसकी हो? हाँ, इबादत हो तो किसकी? और आप जब नमाज में खड़े होते हैं तो आप दोनों हाथ बांध के कहते हैं इयाक नअबुदू व इयाक नस्तईन। अल्लाह हम इबादत खास तेरी ही करते हैं। तो ये पहला फरमान है कि अल्लाह ताबुदू इल्ला इया। अल्लाह ने अपनी तौहीद का जिक्र किया। दूसरा नंबर वबिल वालिदैन एहसाना। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। वबिल वालिदैन एहसाना, वालिदैन के साथ एहसान करो। क्या करें? आज सिंध वालों एक जुमला कह के जाने लगा हूं। रब ने ये नहीं फरमाया कि वालिदैन के साथ बराबरी का सुलूक करो, जैसे मां बाप ने किया आप उस तरह करें। नहीं, बराबर नहीं एहसाना। उनकी परवरिश, उनकी मेहनत, उनके किरदार से भी आपने उनके साथ हुस्ने सुलूक ज्यादा करना है। तो मैं इस आयत में आके सोचने लगता हूं कि अल्लाह हम अगर सारी जिंदगी मां बाप की खिदमत करें तो हम उनकी मेहनत और जो उन्होंने हम पे एहसान किया है हम उसका बदला भी नहीं चुका सकते, हम उसके बराबर भी नहीं कर सकते, तो ऊपर कैसे जाएंगे? तो आयत में एक इशारा मिल गया। वो क्या है? वो ये है कि जब तू बराबर भी नहीं कर सकता और हुक्म एहसान करने का है तो फिर तेरा दिमाग, तेरा दिल ये मान लेना चाहिए कि अगर मैं सारी जिंदगी मां को हाथों पे उठा के फिरता रहूं तो मैं हक अदा नहीं कर सकता। सुनिए, अब्दुल्लाह इब्ने उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु मताफ में एक बंदा आया, देखते बूढ़ी अम्मा उसने कांधे पे उठाई हुई है। क्या? बूढ़ी अम्मा कांधे पे उठाई है, झोली में उठा रखी है। आए, जब नजर पड़ी के सहाबी रसूल बैठे हैं, कहने लगे हजरत आपसे एक फतवा तलब करता हूं, मुझे बताएं, ये मेरी अम्मा जान है, मैंने यमन से इनको उठाया है। कहां से? यमन से मैंने इनको झोली में कभी कांधे पे उठाया है, मैंने इनको हज करवाया, मैंने इनको झोली में उठा के काबे के इर्द गिर्द फेराया है, तवाफ करवाया, मैंने सफा और मरवा में इनको झोली में उठाया है। पूछना ये है क्या मैंने माँ का हक अदा कर दिया? फरमाया सुन ले, आपका ये अमल बहुत बड़ा है, लेकिन बात रही हक की तो सच ये है कि अगर सारी जिंदगी उठा के फेरता रहे तो मां ने जो सीने का दूध पिलाया है उसका भी हक अदा नहीं कर सकता। आइए मेरे दोस्तों, मां बाप की कदर कीजिए। नबी करीम मुस्लिम की हदीस है,
जब माँ की कब्र पे गए ना, अल्लाह से इजाजत मांगी, माँ की कब्र पे जाते हैं अल्लाह के हबीब, तो अल्फाज क्या है, फबका फबका व अबका मन हौलहू। अल्लाह के हबीब खुद इतना रोए के इर्द गिर्द के सारे सहाबा भी रो पड़े। मां एक सहाबी फरमाते हैं, अल्लाह अकबर, मेरे दोस्तों कौन कौन सा गोशा जिक्र करूं, कौन कौन सा हक जिक्र करूं, कहां तक जाऊं, मां बाप का एहतराम, उनकी कदर, उनकी इज्जत। आइए चंद लम्हात महफूज कर लीजिए अपने दिलो दिमाग में। मेरी ये चंद बातें याद, जिंदगी का कोई भरोसा नहीं हो सकता है आज के बाद मुलाकात यहां ना हो, लेकिन चंद बातें देखे जा रहा हूं नौजवानों, सुन लो, जिंदगी बदल लो, कदर आज ही कर लो, आज जिंदा हैं कदर कर लो, जब नहीं होंगे ना तो आप घर जाओगे ना तो घर भी आपको कब्रिस्तान नजर आएगा। मैं उम्र पर गया था तो अपनी अम्मा जान को साथ ले गया था, तो हमारे दोस्त थे, कहने लगे बाबे अब्दुल अजीज से दाखिल होने लगे, कहने लगे आप निगाहें झुका लें, जूं ही काबतुल्ला सामने आएगा तो आप नजरें उठा लेना, कुछ मांग लेना। तो अम्मा जान का हाथ मेरे हाथ में, हम जा रहे हैं, जूं ही हमारे जो वो बुजुर्ग थे उन्होंने कहा, मौलाना साहब पहली बार थे, नजर उठाइए बैतुल्ला सामने है, रब ने आपको कहां खड़ा किया। तो जब मैंने यूं निगाहें उठाई तो चंद लम्हों के लिए तो मैं सारी दुनिया से गुम हो गया, खबर ही नहीं कि मैं क्या कह रहा हूं। लेकिन जब मैंने देखा तो मैं अपने लिए मांग रहा था, लेकिन जब कानों में मां की आवाज पड़ी तो मां मेरे लिए मांग रही थी। मेरे दोस्तों मां ये होती है, मेरे दोस्त तू अपने आप को याद करता है, अपने आप को संवारता है, मां बाप सारी जिंदगी ये मैले कपड़े पहन लेते हैं कि मेरा बच्चा अच्छे कपड़ों में रहे, थके होते हैं, चूर चूर होते हैं, लेकिन बेटे के सामने शिकायत भी नहीं करते कि बच्चा नाराज ना हो जाए, मैं थका हुआ नहीं हूं बेटा, मैं अभी आराम में, और बच्चे के दिल में इतना तरस और रहम भी ना आए बदबख्त के दिल में। मेरे दोस्तों बहुत कोशिश करता हूं, ये मजमून ही ऐसा है कि बोलना चाहूं बोला नहीं जाता, लेकिन क्या कीजिए, अगर आज आप अय्याशी में हैं, आज आप मस्ती में हैं, तो यकीन कीजिए आज का बचपना, आज का लड़कपना भी गुजर जाएगा, आप पर भी बुढ़ापे ने आना है, फिर देख लेना सजाएं दुनिया में भी मिलती हैं, गुनाहों की सजाएं आखिरत में हैं, लेकिन कुछ गुनाह ऐसे हैं कि उनकी सजा दुनिया में मिलती है, उनमें एक मां बाप के साथ बदसुलूकी है कि इसकी सजा अल्लाह दुनिया ही में देते हैं। सुनाने लगा हूं, सुनिए जरा, बहुत बड़े आलिम है, मुहद्दिस हैं, इमाम असमाई रहमहुल्ला, कहते हैं मैं एक देहाती से मिला, एक देहाती से मिला, वो कहने लगा मेरे दिल में एक तमन्ना पैदा हुई कि मैं चल के इस दुनिया में, इस आबादी में
سب سے بڑا بدبخت تلاش کروں اور سب سے بڑا نیک بخت تلاش کروں؟ جو سب سے بڑا بدبخت ہے، سب سے بڑا مجرم ہے وہ دیکھوں، سب سے بڑا گناہگار، سب سے بڑا اچھا آدمی دیکھوں؟ کہتے ہیں جب اسی طلب میں نکلا لوگوں سے معلومات کرتے کرتے تو ایک ایسے ویرانے میں پہنچا کہ شدید گرمی ہے دوپہر کی، کڑاکے دار دھوپ لگی ہوئی ہے، میں دیکھ رہا ہوں ایک بوڑھا ہے، وہ گردن میں رسی ڈالے ہوئے ایک کنویں سے مشکیزہ نکال رہا ہے۔ بوڑھا کمزور ہے، ہڈیوں کا ڈھانچہ ہے، وہ ڈول کھینچ رہا ہے۔ کون سا ڈول؟ ایسا ڈول، ایسا مشکیزہ جسے اونٹ بھی نہیں کھینچ سکتا۔ تو جب میں نے اس بابا کو دیکھا، پسینہ پسینہ، ہائے ہائے، تھکا تھکا ہے، کہا یہ بابا اتنی تکلیف میں، اتنی مشقت میں۔ لیکن جب قریب پہنچتا ہوں تو دیکھتا ہوں کہ ایک نوجوان ہے، اس کے ہاتھ میں کوڑا ہے اور وہ اس بوڑھے کو مارتا بھی جا رہا ہے۔ اس سفید بالوں والے بابا کو مارتا بھی جا رہا ہے۔ میں ٹھہر گیا، میں نے ایک دم چیخ کے کہا، لا جزاک اللہ خیرن، او بدبخت، اللہ تجھے کبھی بھی جزائے خیر نہ دے، کیا تجھے شرم نہیں آتی؟ یہ بزرگ ہے، یہ بوڑھا ہے، یہ سفید ریش ہے، سفید بالوں سے تو اللہ بھی حیا کرتا ہے، تجھے بھی حیا نہیں آیا؟ اس کے لیے یہ ڈول ہی بڑی سزا ہے جو نکال رہا ہے، الٹا تو مار بھی رہا ہے اس کو۔ وہ کہنے لگا، خاموش ہو جاؤ، اس کے ساتھ آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ یہ میرے ابو ہیں۔ جب یہ کہا تو اس نے اور بدعا دی، کہنے لگا، بدبخت، میں تو سمجھا کوئی غریب مزدور ہوگا، یہ آپ کے باپ ہیں؟ کہنے لگا، ہاں میرا باپ ہے۔ میں نے کہا، پھر او ظالم، کیا تجھے پتا نہیں موت نہیں یاد تجھے، رب کے سامنے پیش نہیں ہوگا؟ تو پتہ کیا کہنے لگا؟ کہنے لگا، بات تو سنو بابا، یہ میرا والد ہے، یہ میرے دادا کے ساتھ ایسے ہی کیا کرتا تھا، اور اس کا باپ، میرا دادا، اس کے باپ کے ساتھ ایسے کیا کرتا تھا، آج میں اس کے ساتھ کر رہا ہوں، کل میرے ساتھ بھی ہوگا۔ اتنا سمجھ بھی رہا تھا۔ فرماتے ہیں میں سمجھ گیا کہ اس وقت سب سے بڑا بدبخت یہی ہے۔ اللہ، آئیے میرے دوستو، نبی کا فرمان سنانے لگا ہوں۔ فرمایا اللہ کے پاک پیغمبر صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں؟ فرمایا، تین بندے ایسے ہیں، کتنے؟ تین بندے ایسے ہیں، لا ينظر اللہ الیہم یوم القیامہ، اللہ قیامت والے دن ان کی طرف نظر کرم سے نہیں دیکھے گا۔ کس سے؟ اللہ کی نظر سے غائب کوئی نہیں، لیکن یہاں نظر نہ دیکھنے کا مطلب کیا ہے؟ محبت کی نگاہ سے نہیں دیکھے گا، پیار کی نظر سے اللہ نہیں دیکھے گا تین آدمیوں کو۔ پہلا آدمی، العاق لوالدیہ، والدین کا نافرمان۔ کس کا؟ والدین کا نافرمان۔ یہ نہ رکھے ذہن میں، کل جاؤں گا، مجھے اللہ کا دیدار ہوگا، او بدبخت، تجھے رب کا دیدار تو کجا، تجھے رب کی طرف سے نظر کرم بھی نہیں ملے گا، رب تیری طرف دیکھیں گے بھی نہیں۔ دوسرا بندہ، والمرأۃ المترجلۃ، بر، فرمایا وہ عورت جو مردوں کی طرح اپنے آپ کو بناتی ہے، اس عورت کی طرف بھی اللہ نظر کرم سے نہیں دیکھے گا۔ کون سی عورت؟ جو ہے تو عورت لیکن اس کا لباس،
उसके बाल, उसका वजूद मर्दों की तरह है, वो मर्द बनने के चक्कर में है, तो ऐसी औरत की तरफ भी अल्लाह नहीं देखेगा। और तीसरा बंदा वो है वल मुदमिनु अलल खमरी, फरमाया तीसरा बंदा दयूस है, तीसरा बंदा जिसकी तरफ अल्लाह नहीं देखेगा वो दयूस है। आप कहेंगे दयूस क्या है? बेगैरत आदमी। कौन सा आदमी? बस मैं ज्यादा तफसील नहीं कर सकता हूं, आप समझ गए होंगे कि बेगैरत आदमी की तरफ अल्लाह नहीं देखेंगे। अल्लाह गैरती है, उसे गैरती बंदा पसंद है, गैरती रब को पसंद है, गैरती नबी को पसंद है, गैरती गैरतियों को पसंद होते हैं। अल्लाह कितने बंदे हो गए? और हदीस का दूसरा टुकड़ा वसलासतुन ला यदखुलूनल जन्नता, और तीन बंदे जो जन्नत में नहीं दाखिल होंगे, उनमें से भी पहला बंदा अल्लाकुल वालिदैहि, वालिदैन का नाफरमान जन्नत नहीं दाखिल होगा। अच्छा, दूसरा वल मुदमिनु अलल खमरी, जो हमेशा शराब का आदी है, शराबी भी जन्नत में नहीं जाएगा। वल मुदमिनु अलल खमरी, जो शराब पर हमेशगी करता है। हां, एक बंदा था, पी तोबा कर ली, पीता था, बाज आ गया, तो वो तो ऐसा है, फरमाया जो तोबा कर ले ऐसा समझो उसने गुनाह किया ही नहीं। लेकिन तोबा कैसी हो? सच्ची तोबा। क्या? इधर दो तीन गिलास पी के कहे तोबा, अगले दिन फिर पीने को तैयार हो जाए, फिर कहे तोबा, ये तमाशा नहीं, पक्की तोबा। और तीसरा बंदा जो जन्नत नहीं जाएगा वो कौन सा? अल मन्नानु बिमा आता, एहसान जतलाने वाला। कौन? आज किसी के साथ एहसान किया, कल उस पे जतला रहा है, तो एहसान करके जतलाना नहीं चाहिए। दे दिया, बस दे दिया अल्लाह के लिए। बात कर रहा था कि वालिदैन का नाफरमान अल्लाह की नजर करम से महरूम है, वालिदैन का नाफरमान जन्नत में दाखिले से महरूम है। आइए, उमर इब्ने अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह, कौन पता है ये कौन सी शख्सियत है? ताबीन में से सैयद ताबीन कहा जाता है, और ऐसी खिलाफत उमर सानी है। क्या है? तो मैं कहता हूं जब उमर सानी का ये हाल है तो उमर अव्वल का क्या हाल होगा? वाह उमर। तो उमर इब्ने अब्दुल अजीज और उन्हीं के खानदान से, ये भी आपको बता दें, तो उमर इब्ने अब्दुल अजीज मेहरान इब्ने अब्दुल मलिक को नसीहत करते हैं, और आपको भी सिंध वालों खलीफा राशिद उमर इब्ने अब्दुल अजीज की नसीहत सुनाने लगा हूं, सुन लीजिए। कहते हैं ओ मेहरान ला ताती अन्न अबवाब सलाती व इन अमरतहुम बिमारूफिन औ नहैतहुम अन मुनकरिन। पहली नसीहत यह है कि बादशाहों के दरवाजों पे ना आया करो। कहां? अल्लाह, कहां ना जाया करो? जी बस आई, हम आए हुए हैं जी, रोजाना सुबह सवेरे एमपीए के दरवाजे पे। क्यों आए? मैं तुहाड़े दीदार वास्ते आया, आपकी दीदार के लिए आया हूं। भाई दीदार करना है किसी अल्लाह वाले का करो। फरमाया बादशाहों के दरवाजे पे ना जाया कर, अगरचे तू अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर के लिए क्यों ना जाता हो, दूर रहो। अच्छा, दूसरी नसीहत फरमाया वला तखलु वन बि इमरातिन व इन अल्लमतहा सूरतम मिनल कुरान। ओ मेरा सिंधी यार तवज्जो कर,
समझ नहीं आ रही, सिंधी मुझे नहीं आती, पश्तो आपको नहीं आती। बहरहाल सुनिए दूसरी नसीहत, फरमाया किसी भी अजनबी गैर महरम लड़की के साथ खलवत तन्हाई में न बैठा कर, अगरचे तू कुरान की कोई सूरत सिखाने ही के लिए क्यों ना बैठे। अल्लाह अकबर, अजनबी लड़की के साथ न बैठ तन्हाई में, अगरचे तू किसके लिए बैठता है? जी मैं तो तन्हाई में बैठ के कुरान सिखा रहा हूं। नहीं, इसकी भी इजाजत? अल्लाह, जब इसकी इजाजत नहीं है तो सच बताओ, रोड के ऊपर सड़कों के ऊपर रेसें लगाने की इजाजत हो जाएगी? लोग दीन को समझते कहां है? यह गैरती दीन है। कितनी बातें? दो बातें। फरमाया औरत पैसा है भी, माल है भी, लेकिन साथ महरम नहीं तो हज और उमरे के ऊपर भी ना जाए। अल्लाह के घर जाने की भी इजाजत नहीं उसको जब महरम नहीं साथ, तो गैर महरम के साथ बैठने की कहां गुंजाइश? मेरा दोस्त सुनिए। और तीसरी बात फरमाया वला तसहबन्ना आकन फइन्नहू लन यक़बलका वक़द अक्का वालिदैह। ओ मेरा दोस्त, जो माँ बाप का नाफरमान है उसके साथ ना बैठा कर, इसलिए जो बाप का दुश्मन हो वो तेरा यार नहीं हो सकता। जो बाप के साथ गद्दारी करे माँ बाप के साथ, वो तेरा दोस्त हो सकता है? जिससे पैदा है, जिसकी झोली में पला है, जिसके हाथ पकड़ के चलना सीखा है, जिसने बोलना सिखाया है, जब वो उसका नहीं हो सकता वो तेरा भी दोस्त? ये बात पक्की है। तो मां बाप की ये अजमत है, मां बाप की ये शान है। हां, कुरान कहता है अगर यही मां बाप हर बात इनकी मान, लेकिन जब ये मेरे मुकाबले में आ जाएं तो फिर मेरी तौहीद ना छोड़, भले मां बाप छोड़ने पड़ते हैं छोड़ दे। तौहीद का मसला इतना अहम है। अब मिसाल दे दूं, एक सहाबी है, मां ने भूख हड़ताल कर ली क्योंकि बेटा मुसलमान हो गया था, मां ने भूख हड़ताल कर दी, कहती है ला आकुल तामन वला अज़ूकु शराबन हत्ता अमूता औ तकफुर बिमुहम्मदिन। मैं उस वक्त तक खाऊंगी नहीं, पीऊंगी नहीं, मर जाऊंगी यहां तक कि तू दीन मोहम्मद को छोड़ ना दे। बाहर धूप में बैठी है, लोग आ रहे हैं जा रहे हैं, अम्मा जान उठिए ना, अम्मा जान उठ के चले जाइए। पूरा मोहल्ला आके उस साहबी को कहता है आपका दीन ये कहता है? आपका दीन तो मां बाप के हुकूक, आपकी मां मर रही है। तो वो पता है आके कहने लगे अम्मा जान या उम्मा ताहो, ओ मेरी प्यारी अम्मा जान उठिए, मुझे मारिए, मार खाने को तैयार हूं, जो सजाएं दें तैयार हूं, घर चलिए खाइए। कहती है नहीं, जब तक आप मोहम्मद अरबी को नहीं छोड़ेंगे नहीं खाऊंगी। तो बेटे ने जब देखा किसी तरह नहीं मानती तो उस वक्त लव कुशाई करने लगे और कहने लगे अम्मा जान अगर बात यही है, आपकी जिद यही है कि मैं मोहम्मद अरबी और दीन इस्लाम को छोड़ दूं, तो फिर मेरी भी बात सुन लीजिए, आपकी एक जान नहीं, अगर आप में 100 जाने हो और एक जान निकलती जाए, सारी जाने मर जाएं, लेकिन मैं मोहम्मद का दामन नहीं छोड़ सकता। ये तो वो दामन है कि सहाबा कहते थे जो जान मांगो तो जान देंगे,
जो जान मांगो तो जान देंगे, जो माल मांगो तो माल देंगे, मगर ये हमसे न हो सकेगा, मोहम्मद का जाहो जलाल देंगे। अल्लाह अकबर। यही वो हस्ती है। और कभी कभी ऐसा भी होता है जब मां के लिए दर्द हो दिल में, तो हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु उम्मत के बड़े मुहद्दिस हैं। आप थक गए तो मैं खत्म कर दूं जी, तो फिर समझिए सुनिए खुदारा। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु कहने लगे, या रसूल अल्लाह, मेरी मां बड़ी सख्त है, सिर पे अड़ी हुई है, जब भी घर जाता हूं मारती है मुझे, मारती है, कभी तो आकर मजलिस में भी मार जाती है, लेकिन मैं उफ तक नहीं कहता। आज मेरी मां ने मुझे घर से निकाल दिया है। अच्छा, तो क्या कहा? फरमाया, या रसूल अल्लाह, अम्मा जान कहती है आज निकल जा अबू हुरैरा मेरे घर से, उस वक्त मेरे दरवाजे पे आना जब दीन मुस्तफा छोड़ दिया हो, जब तक दीन इस्लाम पे हो नहीं आना मेरे घर। नबी करीम ने फरमाया, ये तो मां और बेटे की बात है, इसमें हम क्या करें? फरमाया, या रसूल अल्लाह, आप कुछ भी ना करें, बस इतना कर दे, मेरी दरखास्त है, ये रहमत वाले हाथ उठा के मेरे मां की हिदायत की इल्तिजा कीजिए, कुर्बान जाऊं। रहमतुल आलमीन के हाथ उठते हैं, रहमत के दरिया ने खूब जोश मारा, दरियाए रहमत मौजज़न हो गया, हाथ उठते हैं, अल्लाहु अकबर। क्या अल्फाज हैं, हर सुनिए सिंध वालों, इस गांव के रहने वालों, चंद जुमले बस बात खत्म होने लगी है। उधर हाथ उठते हैं नबी के, क्या? अल्लाहुम्मा हदि उम्मा बी हुरैरा, अल्लाह अबू हुरैरा की मां को हिदायत दे दे। उधर रहमतुल आलमीन के रहमत वाले हाथ उठते हैं, उधर अबू हुरैरा दौड़ना शुरू कर देते हैं घर की तरफ। इधर हाथ उठते हैं, उधर अबू हुरैरा घर की तरफ दौड़ना शुरू कर दिया। रास्ते में लोग रोकते हैं, क्यों अबू हुरैरा, आप जैसा दरवेश इंसान तो कभी तेज कदमों से चला भी नहीं, आज आप दौड़ रहे हैं। कोई रोकता है, दामन यूं बचा के कहते हैं, लोगों आज मुझे ना रोको, आज मैं देखता हूं कि मेरे महबूब की दुआ पहले पहुंचती है या मैं पहले पहुंचता हूं। आज देखता हूं घर में मैं पहले पहुंचता हूं या मेरे हबीब की दुआ पहले पहुंचती है। जब पहुंचते हैं, कहते हैं, जूं ही दरवाजे पे आया, दस्तक दी, मन बिल बाब मन दक्कल बाब, कौन है दरवाजे पे दस्तक? फरमाया, अम्मा जान, अबू हुरैरा हूं। निकाले हुए थे ना, अगर आप में मारने की ताकत है तो मैं फिर मार खाने आया हूं। मां कहने लगी, अबू हुरैरा इंतजार कर थोड़ी देर, ठहर जा। कहते हैं मां की आवाज में वो सख्ती नहीं थी, प्यार सा झलक रहा था, बस जब मैंने दरवाजे के साथ कान लगाया तो मैं देखता हूं, यूं लगता है जैसे कोई पानी ऊपर से नीचे गिर रहा है। बस चंद लम्हे बाद मैं समझ गया कि मां गुसल कर रही है। जो ही पानी गिरने की आवाज आई, मेरे दिल में ख्याल आया कि मेरे मुस्तफा का तीर निशाने पे लग चुका है। दरवाजा खुलता है, मां सामने आती है, चेहरे पे ताजा पानी के कतरे हैं। मैंने कहा, अम्मा जान, बोली है। फरमाया, अबू हुरैरा, तेरे आने से चंद लम्हे पहले मेरे दिल में एक किरण रोशनी की उठी। मैंने दिल में कहा, वो भी कोई जिंदगी है जो मोहम्मद के कदमों से दूर रह के गुजरती है। जहां अबू हुरैरा गया है तू भी वहीं चल। जब बेटे ने ये नजारा देखा होगा, मां बच गई, जन्नत की वारिस बन गई, कितनी खुशी हुई होगी।
फरमाया अम्मा जान चलिए, साथ लिए नबी करीम के सामने हाजिर कर दिया। फरमाया या रसूल अल्लाह मेरी बूढ़ी अम्मा जान है, कलमा पढ़ाइए, मुसलमान होना चाहती है। मेरे दोस्तों, औलाद का ये भी दर्द होता है। अगर आप अपने वालिदैन को दुनिया की धूप से बचाना पसंद करते हैं तो साथ जहन्नम की आग से भी बचाने की कोशिश कीजिए। दुआ कीजिए उनके लिए, अल्लाह ने दुआ सिखाई है कि आप जब भी दुआ करें तो आप ये कहा करें, अल्लाह तू इन पे रहम कर, माफ कर दे, बख्शिश कर दे, कमा रब यानी सगीरा, जिस तरह इन्होंने अल्लाह मेरी बचपन में परवरिश की है। दुआओं में वालिदैन को याद कीजिए। अल्लाह के पाक पैगंबर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तीन दुआएं कभी रद्द नहीं होती, सलासु दावातिन मुस्तजाबातुन, तीन दुआएं कभी रद्द नहीं होती, एक दावतुल मजलूम, मजलूम की आह रद्द नहीं होती, दावतुल मुसाफिरें, परदेसी मुसाफिर की दुआ रद्द नहीं होती। मैं भी मुसाफिर हूं, कई दिन से नबी के मिंबर पे बैठ के कहता हूं रब्बा हमारा खात्मा ईमान पे फरमा दे। मुसाफिर की दुआ। और तीसरी, वालिदैन की दुआ औलाद के लिए कभी रद्द नहीं होती। तो बददुआएं ना लो, दुआ लो मां बाप से, मां बाप से दुआएं लो मेरे दोस्तों, ये आपके लिए जन्नत हैं और आपके लिए जहन्नम भी है। नाफरमानी की तो जहन्नमी हो, और अगर खिदमत की तो यही मां बाप जन्नत हैं। कभी कभी ऐसा भी होता है, नबी अलैहिस्सलाम के एक सहाबी हैं, बस खत्म करने लगा हूं, हाजी सिकंदर साहब आज तो मेरा भी जी नहीं करता कि बस करूं, लेकिन क्या करूं, सुबह से आप बैठे हैं, थके हैं, हमने तो आज सारा दिन बैठ के आराम किया और कुछ काम भी नहीं किया, इंतजार करते रहे कब बुलाएंगे, लेकिन आखिरी आखिरी बातें सुन लीजिए। हिजबुल्ला साहब सुनिए, फरमाया नबी करीम के सहाबी हैं, रंग बड़ा काला सा है, गरीब भी हैं, नाम जुलैबीब है रजी अल्लाह ताला नो। आए नबी करीम ने फरमाया जुलैबीब शादी नहीं की। जिस नुक्ते की तरफ लाना चाहता हूं उस पे गौर कीजिए, जुलैबीब शादी नहीं की आपने। फरमाया या रसूल अल्लाह मैयू जविजुनी, मुझ गरीब रंग काले वाले को कौन देता है, एक तो गरीब हूं एक रंगत भी काली है, मुझे कौन देगा। फरमाया मैं आपको शादी करा के देता हूं। अल्लाह अकबर, अल्लाह के हबीब को कितने पसंद है, मैं शादी करवा के देता हूं। फरमाया जी या रसूल अल्लाह, फुला अंसारी को बुलाइए, एक रिवायत में कि इनको भेजा, एक रिवायत में कि बुलाया, फुलां को बुलाइए। जब वो अंसारी आए, फरमाया ओ मेरा अंसारी, आपकी हसीन जमील बेटी का रिश्ता मुझे चाहिए। तो जब उन्होंने कहा आपको चाहिए या रसूल अल्लाह, इससे बड़ी खुशी की बात क्या है, आप बोलें। फरमाया अपने लिए नहीं। फरमाया किसके लिए या रसूल अल्लाह। फरमाया जुलैबीब के लिए रिश्ता मांग रहा हूं। तो जब जुलैबीब का सुना, रंग तो स्याह है, गरीब है, पास भी कुछ नहीं। फरमाया या रसूल अल्लाह, फिर मैं बच्ची की मां से मशवरा करता हूं, बेटी की मां से यानी वजीर दाखला बीवी से मशवरा करता हूं। फरमाया कर लो मशवरा। आते हैं, बीवी से कहते हैं नबी करीम ने हमारी प्यारी बेटी के लिए रिश्ता मांगा है। तो बीवी कहने लगी जरूर, क्यों नहीं, अल्लाह के हबीब है क्यों नहीं। फरमाया अपने लिए नहीं, किसके लिए, जो लबीब के लिए। तो तीन दफा बीवी कहने लगी,
कहां जुलेबी, कहां मेरी बेटी, नहीं हो सकता जोड़ नहीं। मेरी बेटी बड़े नाज के साथ मैंने पाली है, रंगत वाली है, जमाल वाली है, और वो बेचारा न माल है न जमाल है, कैसे गुजारा करेगी। जाइए आप खुद जाएं, मैं भी चलती हूं। नबी करीम के सामने माजरत करते हैं। जब ये दोनों चलते हैं, बेटी ने सारा मामला सुन लिया, फौरन आके अब्बा जान को दामन से पकड़ लिया। फरमाया बाबा जान कहां जा रहे हैं? फरमाया बेटी आपके रिश्ते के लिए आए थे। कौन रिश्ता लेने आया था, किसने मांगा है? फरमाया जुलेबीब के लिए रिश्ता मांगा गया है। फरमाया अब्बा जान तो आपने क्या कहा? फरमाया हम जा रहे हैं माजरत करने के लिए। बेटी कहती है या मेरे अब्बा जान, आप आने वाले जलेबीब को ना देखिए, रसूलुल्लाह को देख लीजिए। आप कैसी बात कर रहे हैं? जलेबीब काला होगा, गरीब होगा, लेकिन जब वो मेरे मुस्तफा ने मेरे लिए पसंद किया है तो मुझे मंजूर है। फिर शायर ने क्या ही खूब अक्कासी की है कि कब मैं कहती हूं तू उसके रंग काले को देख, कब मैं कहती हूं तू उसके रंग काले को देख, मैं तो कहती हूं उसे भेजने वाले को देख। मैंने माना काला है वो हुस्न में भी मंद है, मैंने माना काला है वो हुस्न में भी मंद है, भेजने वाला तो लेकिन चौदहवीं का चांद है। मेरा दोस्त आपका जोख नहीं है जी। फरमाया मैंने माना काला है वो हुस्न में भी मंद है, भेजने वाला तो लेकिन चौदहवीं का चांद है, तेरी बेटी उसके काले रंग पे मसरूर है, तेरी बेटी उसके काले रंग पे मसरूर है, कमली वाले की मर्जी मुझे मंजूर है। कुर्बान जाऊं बेटियां, अल्लाह के नबी की इत्तबा में इस कदर आगे। उन्होंने कहा बेटी जब आप खुश हैं, और तवज्जो दिलाई कि अल्लाह के नबी की राय है, मंजूर कर लिया रिश्ता, शादी हो गई। बस सिर्फ वाकया मुकम्मल करने लगा हूं, इख्तिताम है। शादी हो गई, चंद दिन नहीं गुजरे, चंद दिन नहीं गुजरे कि ऐलान हो गया हैया अलल जिहाद। मैदाने कारजार में जाइए, अल्लाह के हबीब भी जा रहे हैं जिहाद की तरफ। जुलेबी बस धूला समझ लो मेरे दोस्तों, अल्लाह। फिर मेरे नबी का पसंदीदा जुलेबी, चलते हैं, अल्लाह ने फतह अता कर दी। जब वापस होने लगे, नबी करीम ने फरमाया हल तफ्कीदून अहदन, कोई गायब है जो शहीद हो गया हो साथ नहीं? फरमाया या रसूल अल्लाह कोई भी नहीं, सब मौजूद हैं। तीन दफा पूछा, फरमाया सब मौजूद हैं। फरमाया सब नहीं, मेरा जुलेबीब नजर नहीं आ रहा। जुलेबीब कहां है? तलाश करो। सहाबी तलाश कर रहे हैं, नबी करीम भी तलाश कर रहे हैं, कहां है जुलेबीब। चंद दिन पहले धूला बनाए, जब तलाश करते करते देखा तीन मुशरिक मरे हुए हैं, दरमियान में जुलेबी भी खून में रंगीन शहादत पा चुका है। जब नबी करीम ने आके देखा, फरमाया सुभान अल्लाह, मेरे जलेबीब ने कतल सबातन, सात कत्ल किए हैं, और खुद भी जामे शहादत नोश कर दिया। लेकिन जुमले क्या इरशाद फरमाए, कहां वो रंग काले को देखिए जलेबीब, काले रंग वाला
لیکن نبی کیا فرماتے ہیں؟ فرمایا واللہ ھذا منی وانا منہ، جلیبیب مجھ سے ہے، میں جلیبیب سے ہوں۔ میرے دوستو، اتباع غلامی رسول میں بہت کچھ ملتا ہے۔ تو خیر، ایک بات چل رہی تھی ماں باپ کے قدر کی، عزت کی، احترام کی، بہت سارا دل کرتا ہے کہوں، لیکن بہرحال زندگی باقی، ملاقات باقی، آپ کا پروگرام چلتا